नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं जीके स्टडी। कि आपको मालूम था कि उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा गांव माधोपट्टी, जिसने भारत को 47 IAS ऑफिसर दिए। अगर नहीं मालूम था तो इस गांव के लिए एक लाइक जरूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और शेयर करना ना भूलें। चलिए हम सीधे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भाखड़ा नृत्य कहाँ है? भाखड़ा नृत्य पंजाब का है। कथकली नृत्य कहाँ का? कथकली नृत्य केरल का है। बिहू लोक नृत्य कहाँ का है? आसाम का है। गरबा नृत्य कहाँ का है? गुजरात का है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू।